आपन नाटा कौन मो नाटा प्रभात कुमार धल आपन संस्था में मोर संस्था हूँ श्रीराम ऑटोमोबाइल इंडिया लिमिटेड जोटा कि कटक रे अच्छी एठी सर लोकन को जिंस मिल परियो ये लोक को सब प्रकार वेहिकल इंडस्ट्री जहाँ अच्छी आप टू व्हीलर हो गला थ्री व्हीलर हो गला आपंकर पिकअप सेगमेंटर गाड़ी होगा ऑटोमोबाइल कार सेगमेंटर गाड़ी होगा मल्टी यूटिलिटी वेहिकल हो गला आपंकर एलसीबी हो गला एसजीबी हो गला सी है सीबी है आउ कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट है सब प्रकार गाड़ी आम डील कर सब प्रकार गाड़ी आपको मिल पार ऑक्शन गाड़ी ऑक्शन मिल पार ऑक्शन संस्था सर कबे ऑक्शन केते वर्ष होला एटा जो ऑक्शन होईची एटा होची 14 वर्षर आम संस्था अच्छी श्रीराम ऑटोमोबाइल इंडिया लिमिटेड जोटा कि श्रीराम फाइनेंस रो गोटे पार्ट अच्छी तो यहाँ 14 वर्ष है चलती जो 25 आम 14 वर्षर जो आमर अच्छी एनिवर्सरी उत्सव आम पालन करें आपण मानक अनुरोध कि समस्ते पार्टिसिपेशन करूँ 25 रे तो सर जो गोटे नॉर्मल लोक मुंडे ऑक्शन कथा जो मुंडे आसे जोटे नॉर्मल लोक किनी परिवनी केवल हमर कमर्शियल जे बिजनेस करछि से माने किनी परियो ता ऊपर कोन कहै सेमती किछि नै जोटा कि श्रीराम ऑटोमोबाइल फर्स्ट टाइम जोटा कि माने टोटल एंड टू एंड कस्टमर सहित ट्रांजैक्शन करूछि ओनली श्रीराम ऑटोमोबाइल ही करूछि समस्तक मन रे थाए कि ऑक्शन गाड़ी किनले हमर पेपर होबनी आमे ट्रांसफर करि परिबानी गाड़ी सस्ता रे मिलिबो बट ट्रांसफर होबनी आमे हैरान होबा आरटीओ टू आरटीओ दौड़िया सेमती किछि नै आमे मध्य डॉक्यूमेंटेशन सर्विस मध्य आमे प्रोवाइड करछु जदि कोनोसी कस्टमर आम ठारू गाड़ी नौचे ताकू आम डॉक्यूमेंटेशन ता ना केमती गाड़ी चेंज हो पार कि कौन आश्योरेंस आपंकर हो पार से जिनस भी आम ये जिनस प्रोवाइड भी करुचु कस्टमर को आपने सर स्पेशल एक्सेस दरकार ना नॉर्मल लोक गोटे आसिक नहीं नॉर्मल लोक कौन भी आम आदमी आसिक आप पार्टिसिपेशन करके नहीं पार एथर कौन आमको माने बिडर दरकार ना कौन आमर बिग वाला थी लोकंर दरकार नहीं कौन नहीं नॉर्मल लोक आसिक नहीं पार साधारणतः सर बोलेरो गोटे लोक जदि गाड़ी कोठी किणुचे सेकेंड हैंड 7 लाख टका सेपटे आसछि आपन बोलेरो केते टका देबे जदि 7 लाख जो गाड़ी आसुची बोलेरो आपनकर मार्केट रे कोनोसी डीलर रे सेम जिनस जदि आम ये बिकुचु जदि सेम जिनस आम बिकुचु आम 3.5 लाख रु स्टार्ट करिकी 5 लाख पर्यंत बहुत भल कंडीशन बोलेरो बिकुचु कहीं डीलर आउ डायरेक्ट कंपनी मध्य यहाँ हूँ डिफरेन्स डीलर आम ऑक्शन रु डीलर गाड़ी की किणिकी नहीं रिफर्बिशमेंट जो पेपर असिस्टेंट करके फाइनेंस करके दिए बट तुम कंपनी के आसिले तुम डायरेक्टली कौन कर पाइपर आ गोटे कथा कौन सर गोटे छोट गाड़ी दिन वागनर रोच 1.5 लाख 1,80,000 लोक पाउछन आपन केते टका दे परिवे आपन को 60,000 रु 70,000 रे वागनर भी अच्छी आपनकर अल्टो भी आपन को लाख टका रे भी अल्टो मिल पारिबो आपन को एवरी कार सेगमेंट रे इनोवा भी आपन को आम पाखरे अच्छी 2.5 रु 3 लाख टका रे इनोवा भी मिलिबो पैसेंजर सर कहबा सेगमेंट रे केतेटा गाड़ी अछि वर्तमान पैसेंजर सेगमेंट रे जदि आमे कहिबा ताहले 15 रु 20 टा गाड़ी पैसेंजर सेगमेंट रे सेही दिन पई अछि 25th ऑक्शन पई जोटा कि फेब्रुआरी 25 आ जदि आमे देखिबा कार सेगमेंट रो गाड़ी तो 30 रु 40 टा कार सेगमेंट रो गाड़ी अछि एलसीबी गाड़ी जदि देखिबा आपण 15 रु 20 टा एलसीबी गाड़ी अछि हाईवा टिपर जदि देखिबा 5 रु 10 टा हाईवा टिपर मध्ये अछि किंतु एठी गाड़ी जोटा अवेलेबल अछि ताकू छाड़ी मध्य आम श्रीराम फाइनेंस अलग जो जो यार्ड आमर अच्छी संबलपुर अच्छी आपणकर कोरापुट अच्छी आप केउझर अच्छी प्रत्येक लोकेशन आमर यार्ड अच्छी से गाड़ी रे मध्य आपण कौन करेंगे आम जो लिस्ट पठेबू आपणकर जो तले दिया नंबर कंटाक्ट कले जो लिस्ट आ फोटो लिंक आप पाइबे पसंद थी गाड़ी आपन कर जोगाजोग करके गाड़ी इन्स्पेक्शन करेंगे आ से दिन ये फोटो ऑक्शन बसिकी सस्ता रेट्रे आप करेंगे एठू गाड़ी पाइपर गोटे कथा कौन सर आमर कहते सामिल होगापी किसी आमर कहवा दबाक पड़ो केमती कौन रही सामिल होगापी ऑक्शन रे आमर पार्टिसिपेशन करने मिनिमम आमर जो अच्छी 20,000 टंका अच्छी 20,000 जो अच्छी आमर सिक्यूरिटी डिपोजिट सेटा आपन को दबाक पड़ो दैट इज रिफंडेबल आपणकर जदि ऑक्शन रे कौन गाड़ी होनी किसी होनी आपन को सांगे सांगे से दिन कैश रे देइथिले कैश रे रिफंड हो आप बैंक रे देइथिबे ताल 24 आवर्स रे आपन बैंक अकाउंट को आम रिफंड कर दो जदि आपणकर गाड़ी होउची तो सेम पैसा को जोटा सेल अमाउंट रे एडजस्टमेंट हो आ सर कहतु आम कह लोक मैंने जो रोचान धर ऑक्शन किए न आस पाला कि आम आसिक गाड़ी देख सब बेले आमर 9टा रु 9:30 रु 5:30 पर्यंत ओपन अच्छी आप एवरी टाइम संडे को छाड़ी आप आसीपारे आमर जो स्टाफ अच्छा ये ऑफिस भी आमर ये सेटअप अच्छी से सहित आसिक 1-to-1 वेहिकल आपणकर नेगोशिएशन कर गाड़ी नहीं पारे श्रीराम ऑटोमोबाइल सर सब गाड़ी मिसेले केते स्टॉक रही तो सेमती आम तो देखिपर जे श्रीराम ऑटोमोबाइल पाखे सेमती गले तो आप प्रत्येक मास मत 4,000 रु एभव स्टॉक आसूँ 4,000
ତ ସେଇଟା ସବୁଗୁଡ଼ାକ ଅପସନ୍ ହେଉଛି ଯେମିତି ଆମେ କହିବା ଆମକୁ ନେକ୍ସଟ ଡେରେ ବି ଅପସନ୍ ଅଛି ଆମେ ହୋଟେଲରେ ବି ଅପସନ୍ କରୁଛୁ ଅଲଗା ୟାର୍ଡ଼ରେ ବି ଅପସନ୍ କରୁଛୁ ଆପଣ ଯାଇକି ଲୋକେସନ୍ ଟୁ ଲୋକେସନ୍ ଆମ ସହିତ ଟଚ୍ରେ ରହିଲେ ସବୁ ସମୟରେ ଆପଣ କ'ଣ କରିପାରିବେ ପାଇପାରିବେ। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା କୁହନ୍ତୁ ସାର୍ ଯେଠି ଆମର ସେଲ୍ ରହୁଛି ସେମିତି ଜଣେ ଆମର ଏଠି ଲୋକ କିଣୁଛନ୍ତି ପ୍ରାୟ କରି ସେଲ୍ କରିପାରିବ ଗୋଟେ ଲୋକ? ହଁ ଡେଫିନାଇଟଲି ଯଦି ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଲୋକ ସେଲ୍ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ତାର ଗାଡ଼ି ସେଇଦିନ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ଯେଉଁ କୌଣସି ଅକ୍ସନ୍ ଡେଟ୍ ଅଛି ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସି ଆମ ମାନେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଟିଭ୍ ମାନଙ୍କ ସହିତ ଯୋଗାଯୋଗ କରନ୍ତୁ ଯୋଗାଯୋଗ କରିକି ଆପଣ ଆସିକି ଗାଡ଼ିକି ରଖିକି ଆପଣ ସେଲ୍ ବି କରିପାରିବେ ଫାଇନାନ୍ସ ବି କରିପାରିବେ ଯେଉଁଟାକି ଆମ ନିଜ କମ୍ପାନୀ ଆମେ ନିଜେ ଫାଇନାନ୍ସ କରୁଛୁ ଅଲଗା କୌଣସି ଡିଲର କୌଣସି ଫାଇନାନ୍ସ କମ୍ପାନୀ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ କରୁଛୁ ବଟ୍ ଆମ ନିଜ କମ୍ପାନୀ ନିଜେ ହିଁ ଆମେ ଫାଇନାନ୍ସ କରୁଛୁ ଇମିଡ଼ିଏଟଲି ଫାଇନାନ୍ସ ଆମେ କରିକି ଦେଇଦେଉଛୁ କଷ୍ଟମର। ସାର୍ ଅକ୍ସନ୍ କହିବା ପର ଅକ୍ସନ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର କହିବା କେତେ ସାର୍ ଗାଡ଼ି ସବୁ ଏଠୁ ଯାଏ ସେଲ୍ ହୁଏ? ପାଖାପାଖି ଯଦି ଆମେ କହିବା ଆମେ ହାଇଏଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଅକ୍ସନ୍ରେ ଆମେ ବିକୁଛୁ 150ରୁ 200 ଗାଡ଼ି ଆମେ ବିକିଛୁ ହାଇଏଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଅକ୍ସନ୍ରେ। ଆଉ ଆମର କହିବା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ଆଉ କ'ଣ କହିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବେ? ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ ଶ୍ରୀରାମ ଅଟୋମଲ୍ ବିଷୟରେ କହିବି ଆପଣମାନେ ଟ୍ରଷ୍ଟ କରନ୍ତୁ ଯେଉଁଟା ଆମର ଉତ୍ସବ ଅଛି ସାମିଲ ଉତ୍ସବ ଫେବୃଆରୀ 25ରେ 9ଟାରୁ ଆମର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି ଆପଣମାନେ ଆସି ପାର୍ଟିସିପେସନ୍ କରନ୍ତୁ ପାର୍ଟିସିପେସନ୍ କରିକି ଆପଣଙ୍କର ଭାବିଥିବା ଯେଉଁ ଗାଡ଼ି ଆପଣ ମନ ଥିବା ଗାଡ଼ିଟି ନେଇକି ଯାଆନ୍ତୁ ଶସ୍ତାରେ ଆପଣମାନେ ଯାଇକି ଆମ ପାଇଁ ମାର୍କେଟିଂ କରନ୍ତୁ ଇଏ ହେଉଛି ମୋର ସ୍ପେଶାଲ୍ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଟୁ କଷ୍ଟମର ସମସ୍ତଙ୍କ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ନମସ୍କାର।